दादा अरे वो कहीं रे कहाँ रे दादा ऐसा है कि मुझे यहाँ उतरना है। वाह क्या नजारा अच्छी अच्छे से पकड़। सच में यार कितना सुंदर है यार। पानी नहीं बरसा होगा तो यहाँ बहुत लोग जाते होंगे ना ऊपर। देखो करता ही रहता पेड़ जंगल है यार। सूरज सूरज जंगल है यार। देखिए ये पाताल पानी हेरिटेज घूमते हुए हम सभी कवाड़ी लोग। इंदौर क्या है कवाड़ी? रेलवे ट्रैक।